हेलो दोस्तों, बाइक मैकेनिक राइडर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का जो विषय है ये चेन के बारे में। चेन है, ये भी इम्पोर्टेंट फैक्टर है बाइक चलाने के। इसमें कभी कभी अक्सर हम लोग देखते हैं किसी किसी के बाइक का जो चेन होता है ये ज़्यादा ढीला होता है, लिमिट से बाहर ढीला होता है। जैसे मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ, चेन यहाँ पे रहती है, आपको पता ही है, लेकिन दिखाने का मतलब है ये दोस्तों, ये जो चेन है इसके अलग अलग फ़ायदे भी है और नुकसान भी है। तो आज हम लोग बात करते हैं नुकसान के। चेन अगर ढीला होगा तो क्या नुकसान होगा, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। दोस्तों, कभी भी कोई भी बाइक का, कोई भी प्रकार का, कोई भी कंपनी की बाइक है, इनकी चेन कम से कम 1 इंच ढीली होनी चाहिए, फ्री प्ले होनी चाहिए 1 इंच। उससे अगर ज़्यादा ढीली होगी तो नुकसान होगा। जैसे कौन सा नुकसान होगा, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहले चेन ढीली होने के वजह से आपको जितना इंजन पावर देता है उतना पावर आपके पीछे के व्हील तक नहीं आएगा। यानी कहने का मतलब है, जो इंजन होता है अंदर बाइक के अंदर, वो पावर प्रोड्यूस करते हैं। आप कौन सा भी गियर में हो, वो पावर प्रोड्यूस करता है आगे जाने के लिए। लेकिन जो पीछे के व्हील पे पास जो पावर आता है इंजन के वजह से, तो जितना चाहे उतना पावर वो पीछे के व्हील को मिलता नहीं है। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि आपका बाइक का चेन ढीला है, लिमिट से ज़्यादा है। 1 इंच ढीला होगा चलेगा, लेकिन 1 इंच से अगर ज़्यादा ढीला है तो नुकसान वाली बात है। तो ये कहना है। और दूसरा अलग अलग प्रॉब्लम है। जैसे दूसरा प्रॉब्लम क्या हो सकता है, जैसे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। मैंने अभी ये कवर निकाला है। ये पैनल निकालने के बाद यानी चेन को 2 प्रकार का स्प्रॉकेट होता है। पीछे का बड़ा स्प्रॉकेट होता है और आगे का भी छोटा स्प्रॉकेट होता है। जो आगे का स्प्रॉकेट होता है वो गियर के यहाँ पे यानी टचिंग होता है। यानी कहने का मतलब, जब आप गियर जैसे चेंज करते हो वो हिसाब से जो आगे का स्प्रॉकेट है उसमें पावर आ जाता है। अगर गियर डाउन होगा तो आगे के स्प्रॉकेट में कम पावर आएगा। चेन की बात का, चेन का आगे का स्प्रॉकेट अगर ज़्यादा गियर डालते बड़ा तो ज़्यादा पावर आएगा। लेकिन वहाँ पे जो चेन ढीली होगी तो गड़बड़ होगा। जितना चाहे उतना पावर ना मिलने के वजह से आपकी बाइक जितनी चाहे उतनी नहीं जाएगी। इसका दुष्परिणाम क्या होगा, आपको माइलेज सही नहीं मिलेगा। माइलेज बराबर नहीं मिला, यानी कहने का मतलब आप जितना स्पीड जाना चाहते हैं, इंजन तो काम कर रहा है, लेकिन एज़ कम्पेयर टू इंजन जो पावर इंजन प्रोड्यूस किया है, वो पावर प्रोड्यूस किया उसके हिसाब से जो चेन ढीला होने की वजह से आपकी बाइक भागती नहीं है। जो व्हील है ज़्यादा पावर नहीं ले सकती। इसका मतलब आपका माइलेज है वो कम हो जाएगा, फ्यूल है वो वेस्टेज हो जाता है। और अलग अलग कारण है। जैसे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, बाइक का चेन अगर ढीला होगा ज़्यादा करके तो इसमें क्या प्रॉब्लम आ सकता है। जैसे ये ढीला होगा यहाँ पर, अभी मैंने तो फिटिंग किया है 1 इंच से ज़्यादा ढीला नहीं होना चाहिए। लेकिन 1 इंच से अगर ज़्यादा ढीला होगा तो अगर आप स्पीड में होगे या कॉर्नरिंग करते समय आपका बाइक का चेन निकल सकता है, तो बड़े पैमाने में एक्सीडेंट भी हो सकता है। तो दोस्तों, आपको 1 इंच से ज़्यादा ढीला बाइक का चेन नहीं रखना चाहिए। और दूसरी बात बोले तो आपका जो आगे का जो मैंने स्प्रॉकेट बताया चेन का, वो गियर के सटक कर होने के वजह से आपके इंजन के अंदर, बाइक के इंजन के अंदर गियर बॉक्स में गड़बड़ हो सकता है। यानी गड़बड़ बोले तो नुकसान वाली बात होता है। जितना इंजन पावर प्रोड्यूस करता है उतना अंदर के पार्ट्स में चेन रोकता है, ज़्यादा घूमता नहीं ढीला होने की वजह से। इसके लिए आगे के अंदर, इंजन के अंदर हमें नुकसान वाला बात होता है, उसका खर्चा भी आपको उठाना पड़ेगा। और दूसरी बात बोले तो ज़्यादा ढीला होने की वजह खड़खड़ आवाज़ आता है। जैसे मुझे बहुत से जन पूछते हैं कमेंट में, सर जी आवाज़ आ रहा है बाइक में, लेकिन कौन सा वो समझ में नहीं आता। तो ये भी एक कारण होता है, बाइक में आवाज़ आता है चलाते समय। और एक कारण है, जैसे कभी कभी आपने लोडिंग रखा, कोई 2-3 जन बैठते पीछे बाजू या लोडिंग ज़्यादा रखे, तो उस समय भी या आपके बाइक का जो पीछे का व्हील है ज़्यादा मोटा होगा तो उस समय भी आवाज़ आने वाला। अगर आपकी बाइक की चेन 1 इंच से अगर ज़्यादा ढीली होगी तो, जैसे अलग अलग कारण है। दोस्तों, वहाँ पे ढोल बज रहा है, कुछ थोड़ा आवाज़ आ रहा है, फिर भी चलते कुछ वादा नहीं। तो कहने का मतलब है, आपका जो बाइक का चेन है इसमें अगर ज़्यादा ढीली होगी तो बाइक में ज़्यादा करके नुकसान आ सकता है। तो दोस्तों, आपको फिटिंग करना पड़ेगा।
आपका लोकल एरिया में अगर सही मैकेनिक होगा तो वो कर सकते हैं, या मेरे अलग अलग वीडियो है बाइक अगर चेन ढीली है तो उसको फिटिंग कैसे करना है, जैसे मैं आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों। यहाँ पर जो बड़ा स्प्रॉकेट है, बड़ा स्प्रॉकेट, और एक बात है इसका जो टीथ है, जो टीथ यानी दांत होता है स्प्रॉकेट का, वो खराब हो सकता है, आगे का या पीछे का खराब हो सकता है। और दूसरी कारण का चेन फिटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे निशान होता है, लाइन होती है, नंबर होते हैं दोनों तरफ, तो वो आप अगर 2 लाइन अगर आगे जाते तो दूसरे तरफ भी 2 लाइन आगे जाना पड़ेगा, यानी बैलेंसिंग करना पड़ेगा। लेकिन कभी कभी अगर बाई चांस आपकी चेन ज़्यादा ढीली है, क्योंकि आज का विषय है बाइक की चेन 1 इंच से ज़्यादा ढीली होगी, तो ज़्यादा ढीली होगी तो चेन कैसे इस तरफ है, उस तरफ नहीं चेन, यानी टायर को जो पीछे का व्हील है उसको एक ही तरफ से खींचते हैं और ढीली होगी। ढीली होने की वजह से पीछे का व्हील है वो टेढ़ा होने का चांसेस ज़्यादा है। टेढ़ा बोले तो थोड़ा घूमेगा, जैसे अपने बाइक का जो पीछे का व्हील है वो सीधा सीधा दिख रहा है, ऐसे देखोगे तो सीधा दिख रहा है। लेकिन आपकी चेन अगर 1 इंच से अगर ज़्यादा ढीली होगी तो जो पीछे का व्हील है बाइक का वो थोड़ा खिसकने का, यानी बाजू में जाने का डर होता है, जिससे आपका बैलेंस भी जा सकता है। यानी शॉर्टकट में बोला जाएगा तो बाइक की चेन 1 इंच से ज़्यादा ढीली नहीं चाहिए, थोड़ी होगी चलेगा, लेकिन 1 इंच से ज़्यादा ढीली नहीं होगी, जिससे आपको ज़्यादा परेशान होने लगेगा। आप जब गियर चेंज करते हो उस समय भी प्रॉब्लम निर्माण होएगा, तो 1 इंच ही रखो, कोई भी प्रकार की बाइक हो 1 इंच से ज़्यादा ढीली नहीं। दोस्तों मैंने बताने की कोशिश की, अगर 1 इंच से अगर ज़्यादा ढीली होगी बाइक की चेन तो कितना नुकसान हो सकता है, माइलेज भी नुकसान होएगा, एक्सीडेंट होएगा, आपका पीछे का व्हील थोड़ा टेढ़ा होएगा, बैलेंसिंग जा जाएगा, कुछ भी स्प्रॉकेट का टीथ है वो भी ख़राब हो जाएगा, टूट सकता है, ख़राब हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है, पावर जितना चाहे उतना पावर नहीं मिलता है खींचने के वजह से, या गियर बॉक्स में भी स्पेयर पार्ट्स है उसमें भी फ़र्क होता है। तो दोस्तों हमेशा याद रखो, हमेशा महीना तो कम से कम आपको बाइक का चेन इंस्पेक्शन यानी देखना पड़ेगा, चेकिंग करना पड़ेगा। 1 इंच से अगर ज़्यादा ढीली होगी तो उसको फिटिंग करना पड़ेगा। मेरा वीडियो देखो कैसे फिट करना है, टाइप करो बाइक की चेन कैसे फिट करें, आपको वीडियो मिलेगा। देखो दोस्तों यहाँ पर मैं रुक जाता क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो रहा है। आपने मेरा वीडियो देखा, जय हिंद, वंदे मातरम।